ये बकरी दादी के लिए हर रोज बहुत सारा दूध देती थी। दादी बकरी के दूध से पनीर और मिठाई बनाया करती थी और फिर मिठाई और पनीर को बाजार बेचने जाया करती थी और बाजार में दादी की मिठाई यूं ही बिक जाती थी क्योंकि लोगों को दादी की मिठाई बहुत पसंद आती थी। फिर दादी के पास बहुत सारे पैसे आ जाते हैं और दादी सोचती है क्यों ना उन पैसों से मिठाई की शॉप खोल ली जाए। फिर दादी अपनी खुद की मिठाई की शॉप खोल लेती है और दादी की शॉप पर लोगों की भीड़ लगी रहती थी। लेकिन एक दिन दादी अपनी शॉप पर मिठाई बना रही थी, तभी अचानक से गैस फट जाता है और दादी मर जाती है। अब बकरी